जंगल की गलियों में चमकती चांदनी है। मम्मी बंदर आई, अपने बच्चों के साथ खिलखिलाई है। उनको सुलाने आई है, रात के आंचल तले। कहानी सुनाने, सपनों की लहर में खिलखिलाते चले। शुभ रात्रि मेरे छोटे बंदर, मुस्कुराई मम्मी प्यारी। उनको गले से लगाकर सपनों की दुनिया में भेजने का है प्यारा इरादा। तारों की चमक रात की गहराइयों में दिल को छू गई, जैसे कोई खास बात हो बसने में। ऊंची ऊंची पेड़ों पर चांदनी की रात, बंदर उड़ते हैं, सपनों की उड़ान भरी बात। तुम भी साथ जाओ, तारों के संग रात भर। सपनों की दुनिया में चमकते सितारों के पर। छोटे बंदर बंद गए अपनी नींद से आंखें। उनकी पूंछुरियां खिलखिला गई, जैसे झूलों पर छाया है प्यारा रंगीन पहली बार। मम्मी, क्या हम भी उड़ने लगे चांदनी की रोशनी में, जैसे सपनों में उछाल कूद करते हैं सपनों के साथ ही वैसे? हाँ मेरे प्यारे बंदर, जब आंखें बंद करोगे टाइट, तुम उछलकर तारों के पार उड़ जाओगे। बस एक पाल की है बात, झूलों के झूले पर खिलखिलाओगे तुम रात भर। सपनों की दुनिया में होंगे अनोखे सफर। चांद ने भी भेजा अपनी मीठी चमक से संदेशा। जब छोटे बंदर सो रहे दी अपनी मंजिल की ओर बिना किसी कठिनाई या आवाज के। शुभ रात्रि जंगल की आवाज और तारों की रात। सपनों में खो जाओ, मिट जाओ दुनिया के बाकी रास्ते। मम्मी ने गाया एक लोरी, प्यारी सी दास्तान की कहानी, जिससे सुनकर बंदर हुए अपनी दुनिया से अनजानी। आंखें थी भरी, सांसें धीमी सी थी, जब तक सपनों की दुनिया में ना खो गए चुपचाप शांति से। जंगल की गलियों में रात के जानवरों की खामोशी थी। बंदर अपने जंगली घर में सुख और शांति से सो रहे थे। उनके दिलों में प्यार था, वो दूर चले गए थे एक अनोखी दुनिया में, जहां सपनों की उड़ान थी, जैसे नए रंगीन सफर के पहली मंजिल की थी रही। सपनों की दुनिया में तारों की चमक थी साथ। छोटे बंदर उछाल कूद रहे थे, तारों के बीच में जैसे कोई राज। दिल में आनंद, प्यारी लालाबाई की मिठास थी साथ। सपनों के दुनिया में द बंदर खिलखिलाए, शांति से सो गए रात। शुभ रात्रि छोटे बंदरों, सो जाओ सुखद और धीरे। सपनों में तुम्हारा सफर अवश्य है अद्भुत और प्यारा। जब चांद की रोशनी से रक्षा होती है तुम्हारी रात भर, तब समझो कि तुम प्यारे हो। सपनों की दुनिया में खो जाओ, खिलखिलाते हुए चांदनी की रात में ये छोटी सी बात। तो जब जंगल की नींद आ गई चांदनी की रोशनी के तले, बंदर अपने सपनों में खो गए एक जादू भरी कहानी में। सपनों की दुनिया में वो पाए अपनी आनंद। शुभ रात्रि मेरे छोटे बंदर, सो जाओ खिलखिलाए हुए चांदनी की रात में, सुखी और शांति के संग।